आज हमारे पास एक आईफोन आया हुआ है, इसमें स्पीकर काम नहीं कर रहा है। तो ये देखिए बिल्कुल साउंड नहीं आ रहा है। तो इसको कैसे रिपेयर करना है स्पीकर को, तो हम इस वीडियो में देखेंगे। मैं आपको सारा प्रोसेस दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए फ़ोन को हम ओपन करते हैं और इसमें से स्पीकर डिस्प्ले में से अलग करके स्पीकर की कटिंग करके और इसको देखते हैं अंदर क्या प्रॉब्लम है।
तो कटिंग करने के बाद हमें इसको खोलना है। तो किस तरह से खोलना है, सावधानी से खोलना है बिल्कुल। तो चलिए खोलते हैं इसको। तो इसको यूपी ग्लू से लगा के पैक करेंगे और फिर चेक करते हैं कि हमारा स्पीकर जो वर्क नहीं कर रहा था वो अब चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो चलिए इसको पैक करते हैं फिर देखते हैं।
तो आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखना ज़रूर मिला होगा। जियो ट्रू 5G सेवाएं सक्रिय है। सर्वोत्तम सेवाओं का अनुभव लेने के लिए सुनिश्चित करें कि आपका फोन हमेशा नवीनतम सॉफ्टवेयर वर्जन पर अपडेट किया। तो देखिए हमारा स्पीकर रिपेयर हो चुका है, तो आप भी इस तरह से रिपेयर कर सकते हैं।